होता है, आपको वॉल ऑयल सील को, गाइड ऑयल सील को ऐसे ऑयल से डुबाना है। उसके बाद क्या है, एकदम आराम से उसमें बराबर रखना है। और फिटिंग करने से पहले आप ध्यान रखें कि अंदर में एक सिम रहता है, प्लेट वाशर। तो प्लेट वाशर हमेशा जो है स्प्रिंग के नीचे वाला, वो आपको बैठा के रखना है, भूलना नहीं है उसको। उसको ध्यान रखेंगे, वो लगे रहना चाहिए। उसके बाद इसको क्या करना है, हमको फिटिंग कर दिए, उसके बाद क्या करते हैं, दबा के छोड़ देते हैं। दबा के छोड़ना नहीं है, दबाने के बाद 10 नंबर का टी से, ये 10 नंबर का टी पाना हुआ, टी से, अरे यार नहीं कर पाऊंगा यार।